हेलो गाइस, स्वागत है आपका टेक बॉय पे। तो आज हम करने वाले हैं गेमिंग पीसी बिल्ड जो अराउंड 35,000 के आसपास है। तो ये पीसी बिल्ड आपको 1080p पे हाई सेटिंग पे 60 fps प्रोवाइड कर सकता है, वो भी GTA 5 वगैरह गेमों में, एसेसिन्स क्रीड ओरिजिन्स पे। तो करते हैं पीसी बिल्ड शुरू। पहले कंपोनेंट की बात करें तो पहले कंपोनेंट पे आता है हमारा मदरबोर्ड में हमने यहाँ पे यूज़ किया प्राइम B450M-K। इसका प्राइस जो है आपको 4056 यहाँ पे मिल जाता है। और यहाँ पे DDR4 जो है रैम यहाँ पे लगती है, और यहाँ पे DDR4 रैम के जो है वो 2 स्लॉट्स हैं। तो ये मदरबोर्ड आप ऑफलाइन भी जो है वो ट्राई कर सकते हैं। सेकंड कंपोनेंट की हमारी बात की जाए तो यहाँ पे आता है हमारा प्रोसेसर में हमने यहाँ पे यूज़ किया Ryzen 3 1200। यहाँ पे आपको अमेज़ॉन में मिल जाता है ये कुछ 500 457 का। तो ये प्रोसेसर गेमिंग के लिए बहुत बेस्ट है, और आप ऑफलाइन में अगर इसको ट्राई करें तो आपको प्राइसेस में थोड़ा लेस मिलेगा। और थर्ड कंपोनेंट की हमारी बात करें तो थर्ड कंपोनेंट पे आता है हमारा GPU यानी ग्राफिक कार्ड पे हमने यहाँ पे यूज़ किया है Zotac का 4GB DDR5 ग्राफिक कार्ड। इसका प्राइस आपको पड़ जाता है कुछ 13670। तो ये OC वर्जन है, यानी आप इसको ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं। आप अपनी मर्ज़ी का कोई भी जो है वो ग्राफिक कार्ड ले सकते हैं। और साथ ही में करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही में दबाएं बेल आइकन को। और सब्सक्राइब करने के साथ वो जो बेल आइकन है उसे ज़रूर से दबाएं। तो नेक्स्ट कंपोनेंट की बात की जाए हमारे, वो है हमारी स्टोरेज यानी हार्ड डिस्क पे हमने यहाँ पे यूज़ किया WD की 1TB, जो आपको अमेज़ॉन पे 370 के अराउंड जो है आपको मिल जाती है। ऑफलाइन आपको थोड़ा प्राइजेस में लेस मिलेगा। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि जो है आप ऑफलाइन ही जो है ये प्रोडक्ट बाय करें। तो प्लीज़ हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब, साथ ही में दबाएं बेल आइकन को। तो नेक्स्ट कंपोनेंट पे आता है हमारा रैम में हमने यहाँ पे यूज़ किया 8GB रैम है DDR4 की 24 हर्ट्ज़ पे। ये है वेंजेंस LPX की। इसका प्राइस आपको 45097 के अराउंड जो है वो मिल जाता है। तो रैम में कुछ ज़्यादा कहना नहीं है, आप किसी भी कंपनी की जो है वो ले सकते हैं। 8GB भी जो है वो ले सकते हैं। तो हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है हमारा PSU यानी हमारा पावर सप्लाई पे हमने यहाँ पे यूज़ किया कॉन्सर का VS450। इसका प्राइस आपको 2565 के अराउंड जो है अमेज़ॉन से मिल जाता है। तो आप इसे ऑफलाइन जो है वो ट्राई करें। तो हमारे कंपोनेंट जो है वो रेडी हो चुके हैं। तो हमारा टोटल अराउंड जो है वो 34085 के अराउंड जो है हमारा पीसी बिल्ड है। 1000 का आप जो है वो कैबिनेट बाय कर सकते हैं। तो तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।